मैं प्रेम वोरा, एज 64 ईयर्स और मुझे सीवियर अस्थमेटिक प्रॉब्लम है, कफ खांसी की। तो मैं ये 3rd बॉटल यूज़ कर रही हूँ और मुझे 20% फ़र्क इससे। गॉड गॉड विल ब्लेस अस कि हम और लें और भी ठीक हो जाए, और भी जो यूज़ करें वो भी ठीक हो।